बड़ा डिफरेंट सा तरीका है जिसके ज़रिए कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। आज का व्लॉग शुरू। लाइट चली गई, चले पहले जनरेटर ऑन करते हैं। तो जी ये हम ऊपर आ गए और ये जनरेटर है, इसको ऑन करते हैं। ओहो, इसकी एक किक ब्रेक है। तो यही आज का हमारा व्लॉग है कि इसको ठीक करवाते हैं। मौसम इस टाइम जो है कदरे बेहतर है, हवा चल रही है और इतनी ज़्यादा गर्मी नहीं महसूस हो रही। अभी हमें कोई शॉप देखनी पड़ेगी। वैसे मैंने एक चीज़ देखी है, हर किसी का अपना एक्सपीरियंस है, लेकिन जो मेरा एक्सपीरियंस है वो ये है जनरेटर को लेके और यूपीएस। ये जनरेटर बेस्ट है, यूपीएस का डबल खर्चा है। एक तो उसने दोबारा से चार्ज होना है, जो ठीक है चार्ज तो एक होना ही है। सबसे जो बड़ी बात है, जो मेन बात है कि इसने निकालने हैं 2 से 2.5 घंटे। जनरेटर जो है वो एक दफ़ा चलाते हैं तो फिर चाहे 8 घंटे चलता रहे, कोई फिक्र नहीं है। और दोबारा रिचार्ज, बैटरी रिचार्ज का भी जो है कोई इशू नहीं है। पेट्रोल पे चलाएं या गैस पे चलाएं, वैसे मेरा जो जनरेटर है वो गैस पे चल रहा है। अच्छा, इधर हम पहुंच गए हैं मार्केट में, यहाँ पे जनरेटर की शॉप देखेंगे। इधर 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 अस्सलाम वालेकुम। रस्सी पानी किक दी यार, रस्सी टूट गई है, मैं लेके आया, साथ लग जाएगी। ये कितनी देर निकाल जाती है? ये सर ध्यान से इस्तेमाल करें तो कम से कम। आपकी दुकान का नाम क्या है वैसे? जी, अजवेरी ऑटो। अजवेरी ऑटोस। ये सालों साल खराब नहीं होती। मैं आपको जो है ना इसका तरीकाकार समझा देता हूँ और जो है ना ये जी हजवेरी ऑटोज है, पीको के पास, पीको रोड है ये, और इस पे ये शॉप है। कितनी देर से आपकी शॉप है इधर? 5 साल से। जबरदस्त। हर किस्म का जनरेटर ठीक कर लेते हैं। ये असल इसकी तकनीक है गिरा लगाने की। गिरा लगाने की। अगर ये घर जाके करते हैं कितने पैसे लेते हैं? घर जाके सर जो है ना इतना काम तो करते नहीं है, कस्टमर को खुद ही कहते हैं कि खोल के ले आओ। जी, अगर करते हैं तो कितने पैसे? तो फिर सर 1000 रुपये चार्ज। 1000 रुपया चार्जेस लेते हैं। तो ये बड़ी छोटी का भी होता है इसमें या एक ही साइज होता है? बड़ी छोटी का भी होता है।
इसको। ज़बरदस्त। कितने पैसे इसके? 50। सिर्फ 50 रुपये में ये ठीक हो गया। पहले सर आप इस तरफ जो है ना, इस तरफ खड़े होकर खींचे जी, अब आपने इस तरफ लगानी है। उल्टा देना इसको। ये अल्फाज जो है ना इंग्लिश के, ये सीधे रखते हैं। ठीक हो फिर गया। आपकी डोरी जल्दी खराब नहीं होगी। ठीक हो गया। आपका नाम? मोहम्मद यूसुफ। मोहम्मद यूसुफ साहब हैं जी। बहुत शुक्रिया भाई। चलें जी, ऑन हो गया। इसी के साथ आज का व्लॉग करते हैं ख़त्म। मिलते हैं अगली वीडियो के तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।